हेलो दोस्तों, आज के इस वीडियो में टीवीएस अपाची का जो डिस्क पैड होता है किस तरह लगाया जाता है वो आपको इस वीडियो के माध्यम से बताया जाएगा। पूरे वीडियो देखते रहें। और डिस्क ब्रेक शू का क्या प्राइस पड़ता है वो भी इस वीडियो में बताया जाएगा। पूरे वीडियो देखते रहें। अगर मेरे चैनल पे पहली बार आए तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन घंटी जरूर प्रेस कर दे दोस्तों, क्योंकि कोई भी पार्ट से रिलेटिव कोई भी बाइक का अगर प्राइस जानना चाहते हैं तो आप इस चैनल पे प्राइस देख सकते हैं दोस्तों। ये देखिए दोस्तों, ये इसका डिस्क पैड है और ये इसका प्राइस है 359 रुपया इस डिस्क पैड का प्राइस है। ये देखिए दोस्तों, यही डिस्क पैड है जो कि पुराना वाला ये पूरी तरह से खराब हो गया था। इसी के कारण ये डिस्क पैड चेंज किया जा रहा है दोस्तों। और इसको किस तरह से फिटिंग किया जा रहा है वो भी आपको इस वीडियो में दिखाया जाएगा। पूरे वीडियो देखते रहें। मेरे चैनल पे पहली बार आए तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर ले और बेल आइकन घंटी जरूर प्रेस कर दे दोस्तों। ये देखिए दोस्तों, इसको लगाने के कितनी आसान तरीका है, आप भी इस तरह से लगा सकते हैं। ये जो दोनों एलन की बोल्ट है खोलने के बाद ही वो लग पाता है दोस्तों, जबकि खोल के फिर उसी तरह से आपको फिटिंग करना पड़ता है। ये देखिए दोस्तों, ये दोनों बोल्ट टाइट करने के बाद यही डिस्क पैड है जो कि इस अपाची 160 ऑल मॉडल में भी लगता है। ये देखिए दोस्तों, यही बाइक है। अगर इसी प्रकार का वीडियो देखना चाहते हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन घंटी जरूर प्रेस कर लें दोस्तों, क्योंकि बाइक से रिलेटिव इस चैनल पे वीडियो आपको उपलब्ध कराया जाता है और बाइक का पार्ट के बारे में इस चैनल के माध्यम से बताया भी जाता है। ये देखिए दोस्तों, अगर इस प्रकार का वीडियो देखना चाहते हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर ले और बेल आइकन घंटी जरूर प्रेस कर दे दोस्तों, क्योंकि कोई भी न्यू वीडियो डालने के बाद सबसे पहले आपको नोटिफिकेशन मिल जाए। आप भी इस तरह से लगा सकते हैं दोस्तों। ये जो डिस्क आवाज करती है, डिस्क प्लेट जो कट जाती है, ये डिस्क शू के वजह से, इसी के वजह से ये जो शू है ये खराब होने के कारण ये डिस्क प्लेट जो आप देख पाते हैं इसको काट देती है और चलने पर जो आवाज आती है घर्षण टाइप का, बस इसी शू के कारण इस वीडियो के माध्यम से आपको दिखाया गया डिस्क शू का क्या प्राइस पड़ता है और किस तरह से फिटिंग किया जाता है वो इस वीडियो के माध्यम से आपको दिखाया गया। अगर इसी तरह का वीडियो देखना चाहते हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर ले और बेल आइकन घंटी जरूर प्रेस कर दे दोस्तों।